व्हाइटफुट फॉरेस्ट इंग्लैंड में स्थित एक ऐसा रहस्यमयी और खतरनाक जंगल है जहां पर जाना अपनी मौत को दावत देने के समान है। इस जंगल की डरावनी कहानियां लोगों के दिलों में खौफ पैदा कर देती हैं। कहते हैं कि इस जंगल में जो भी गया वो कभी वापस नहीं आया। यहाँ की घनी वनस्पति और अंधेरी पगडंडियों में खतरनाक आत्माओं का वास है। स्थानीय लोगों का मानना है कि यह आत्माएं उन लोगों की है जो कभी इस जंगल में खो गए थे और अब वही आत्माएं इस जंगल की रक्षा करती हैं। व्हाइटफुट फॉरेस्ट का रहस्य और डरावनी कहानियां इसे एक ऐसा स्थान बनाते हैं जहां जाने की हिम्मत बहुत कम लोग जुटा पाते हैं। ऐसी नॉलेजेबल वीडियो के लिए फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।